आगे तो छिगी ना तो गल अस स्पेशल को देख के वीडियो बनावन क्लास में बैठ के सामान रख बे बे तू वो तो वैसे ही सही कुछ रोड से चलना तो मोटरसाइकिल ठीक नहीं होता है आप सीखे ना हाँ वही डाइट करे सा और चंगी वीडियो को डाइट करे नहीं थक जाए सारे प्रोग्राम को देवे हाँ इकडे सु और ट्रैक्टर को और भी आ गई तो बढ़ो आगू को करे देखा है हाँ हाँ चंगा छिक के रखे हाँ हाँ